हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। अगर आप भी यूज़ करते हैं Realme P3 Lite का फ़ोन तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं P3 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन हो, अगर उसमें वॉल्यूम प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आएंगे। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद देख पाएंगे कुछ ऐसा इंटरफेस। यहाँ पे आप नीचे आएंगे, रियल साउंड टेक्नोलॉजी नाम से ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे और स्मार्ट नाम से यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आप अपने फ़ोन में बैक आ जाइए। बैक आने के बाद आप लोगों को सबसे ऊपर सर्च बार मिलता है सेटिंग में, आपको ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को लिखना है मोनो। मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिलेगा, मोनो ऑडियो पे क्लिक करिएगा और ये जो मोनो ऑडियो का ऑप्शन है आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद कोई म्यूजिक आप अपने फ़ोन में चला लीजिए। इसके बाद देखिए ये जो ऑडियो बैलेंस, इसको राइट साइड करने पे, लेफ़्ट साइड करने में या सेंटर में करने पे, कहाँ पे करने पे साउंड आपको बेटर मिल रहा है, बढ़िया साउंड मिल रहा है, वहीं करके इसको छोड़ दीजिए, साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगे तो लाइक कर सकते हो।